ओ नो, ये तो शेर भैया है, शेर भैया। ये शेर भैया यहाँ क्यों खड़े हैं? ओ नो, ये तो जिराफ है, जिराफ। ये तो बड़ा डेंजर जिराफ है। ओ नो, ये देखो गेंडा स्वामी। ओ वाओ, सुपर नाइस। ओ देखो चीता, ये तो चीता है, चीता। ओ नो, ये देखो ऊंट भैया, ऊंट भैया भी यहीं पर हैं। ओ नो, ये देखो, ये तो गिद्धड़ा है, गिद्धड़ा। ओ वाओ, सुपर। ये तो देखो हिरन है, हिरन। ओ नो, ये देखो एलिफेंट, ये तो एलिफेंट है, एलिफेंट। ये देखो, ये क्या, ये तो देखो, ये तो बकरी है, बकरी। ओ नो, ये देखो, ओ वाओ। ओ नो, ये क्या, ये तो तेंदुआ को सांप ने घेर लिया है। ओ नो, ये तो बड़ा डेंजर सीन है। ये तो सभी जानवर इसको बचाने आए हैं। ओ नो, ये क्या हुआ? ये तो बड़ा खतरनाक सीन है। ओ नो, अब तो इसको खा जाएगा ये सांप। ये सांप तो बड़ा डेंजर सांप है। ओ नो, अब इसको क्या करेंगे? इसको तो हमें बचाना होगा। ओ नो, ये देखो, ओ जिराफ देखो, जिराफ कैसे मार रहा है मुंह को सांप को। ओ नो, ये सांप फिर भी नहीं छोड़ रहा है इसको। ये देखो शेर भी मार रहा है। ओ नो, ये देखो सांप को कैसे मार रहा है शेर। ओ नो, ये देखो बकरी, बकरी ने देखो कैसे मार रही है बकरी। ओ नो, ये देखो बकरी भी मार रही है सांप को। सांप फिर भी नहीं छोड़ रहा। ये देखो गेंडा स्वामी, गेंडा स्वामी कैसे आ रहे हैं। ये देखो गेंडा स्वामी भी मार रहे हैं सांप को। ये सांप फिर भी पीछा नहीं छोड़ रहा है। ओ नो, ये देखो चीता, चीता भी देखो, चीता कैसे आ रहा है। चीता देखो कैसे मार रहा है चीता। ओ नो, और देखो फिर भी सांप नहीं आ रहा है। ओ नो, ये देखो कैमल भैया भी आए हैं। ओ नो, ये देखो कैमल भैया कैसे मुंह मार रहे हैं इसमें। ये फिर भी नहीं छोड़ रहा है। ओ नो, ये तो बड़ा कैड़ा सांप है। ओ नो, ये तो बड़ा डेंजर सांप है। इससे कैसे बचाया जाएगा? ये तो तेंदुआ को खा जाएगा। ओ नो, ये तो इसको निगल जाएगा। हाथी राजा, हाथी राजा देखो कैसे मारते हैं सूंड से। ओ नो, हाथी राजा देखो कैसे मार रहे हैं। ओ नो, देखो, ओ वाओ, तो देखो हाथी राजा ने कैसे मारा है इसको। वो देखो, ये क्या, ये तो देखो हिरन है, हिरन। हिरन ने देखो कैसे लात मार रही है इसके मुंह पे। ये देखो, ये देखो कैसे मार रही है इसके मुंह पे। ये फिर भी नहीं छोड़ रहा है। देखो ये तो खा जाएगा इसको। ओ नो, ये तो बहुत जहरीला सांप है। ओ नो, ओ अब तो इसको बचाना होगा हमें। ओ नो, चलो आओ किसी की मदद लेते हैं। ये तो हमसे नहीं बच रहा है। ये देखो, ये तो हमारे कहने से नहीं मान रहा है। हमने तो इसको मारा भी, ये फिर भी नहीं हट रहा है। चलो हम किसी की मदद लेते हैं। ये देखो हाथी भैया, तुम किसी को बुला के लाओ। ये देखो हाथी भैया जा रहे हैं बुलाने। ये क्या, ये तो ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर। ट्रैक्टर के ऊपर कौन है? ये तो हल्क भैया हैं, हल्क भैया। ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे? ये तो अपना खेत जोत रहे हैं। ओ नो, ये देखो, चलो हल्क भैया से कहते हैं, हल्क भैया हमारे दोस्त को बचा लो, उसे सांप ने घेर लिया है। हल्क भैया चलो, हल्क भैया देखो अब ट्रैक्टर से नीचे उतरेंगे। ये देखो हल्क भैया तो पीछे को लुढ़क गए हैं। ये लुढ़के नहीं है, ये पीछे से लिकड़ते हैं ऐसे। ये देखो हल्क भैया, अब तुम चलो जल्दी से। ये देखो हल्क भैया कैसे जल्दी से जल्दी चल रहे हैं। ये देखो हल्क भैया बचाने आ रहे हैं। ओ नो, ये देखो सांप को कैसे मार रहे हैं। ये देखो किक मार रहे हैं सांप को। ओ हल्क भैया तुम तो बड़े डेंजर हो। तुम तो सांप को लात मार रहे हो। ओ नो, और देखो कैसे मार रहा है सांप को लात। चलो हल्क भैया तो बड़े डेंजर हैं। हल्क भैया ने तो सांप को लात से ही मार दिया। और देखो हल्क भैया ने इसके फन को पीछ दिया है। ओ नो, ये सांप तो मर गया है। चलो अब इसको निकालते हैं इससे। ये देखो हमारा तेंदुआ बच गया है। ओ नो, ये देखो तेंदुआ, तेंदुआ से कैसे लिपटा हुआ है। ओ नो, ये तो बड़ा जहरीला सांप था, जहरीला। ओ नो, चलो तुम यहाँ आ जाओ। ये देखो ये तो मार दिया है। चलो चलो, वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएं।